तेज धूप में एक सियार और एक ऊंट नदी के किनारे मिलते हैं। पानी चमक रहा है। सियार एक लुभावनी यात्रा का प्रस्ताव रखता है। चलो नदी पार करके खेत में चलते हैं, वहां बहुत सारा अच्छा भोजन है। एक साधारण समझौते के साथ ऊंट जवाब देता है, ठीक है, चलो चलते हैं। साथ में वे अपनी यात्रा शुरू करने की तैयारी करते हैं। ऊंट पानी में कदम रखता है, पार करने के लिए तैयार। गीदड़ उसके पीछे पीछे। खुले आसमान के नीचे एक ऊंट और एक सियार एक प्रचुर खेत में पहुंचते हैं। उनकी आंखें प्रत्याशा से चमक रही हैं। ऊंट गन्ने को चबाता है, हर मीठे टुकड़े का आनंद लेता है, जबकि सियार चालाकी से मुर्गियों का शिकार करता है। भोजन करते समय वे संतुष्टि से भर जाते हैं। सियार की बढ़ती शरारत से अनजान सियार अपनी शरारत की योजना बनाता है। उसकी आंखों में चंचल द्वेष की चमक। विशाल क्षेत्र में भोजन समाप्त होता है। एक सूक्ष्म बेचैनी सियार के भीतर हलचल करती है। उसकी आदत उभरती है आजादी की कगार पर एक गीत। ऊंट ने चेतावनी दी, दोस्त यहां मत गाओ, किसान हमें सुनेंगे और हमें पीटेंगे। चेतावनी को अनदेखा करते हुए सियार ने अपना गीत जारी किया। शांत हवा को एक तेज धुन से छेद दिया। सियार ऊंट की अनदेखी करता है और जोर से गाना शुरू कर देता है। एक अकेले सियार की पुकार सुबह की हवा को चीरती है, जो खेत की शांत लय में बदलाव का संकेत देती है। किसान क्षितिज के खिलाफ अपने आंकड़े उजागर करते हैं। लाठियां ऊंची पकड़ी हुई है। चालाक, फुर्तीला और तेज भाग जाता है, आसन्न खतरे से बचता है। ऊंट क्रूर हमले से पीड़ित है। इसका विशाल रूप किसानों के क्रोध से बचने में असमर्थ है। थका हुआ ऊंट नदी के किनारे पहुंचता है। शाम की हवा में उसकी सांस भारी होती है। मुड़ते हुए ऊंट धैर्यपूर्वक इंतजार करता है, क्योंकि डरा हुआ सियार हिचकिचाते हुए उसकी पीठ पर चढ़ता है। सियार डर से कांपते हुए फर के साथ विशाल ऊंट के ऊपर एक बेचैन आसन पाता है। बेफिक्र ऊंट शांत रहता है। उसकी लंबी गर्दन ऊंची रहती है, जो सियार के आतंक के बिल्कुल विपरीत है। जैसे जैसे शाम गहराती है, यह अयुग्मित जोड़ा मिलकर गोधूली बेला में प्रवेश करने की तैयारी करता है। ढलती शाम की रोशनी में ऊंट शांतिपूर्वक बहती नदी में खड़ा है। एक आश्चर्यजनक कबूलनामे के साथ ऊंट खुलासा करता है, दोस्त मुझे भी एक आदत है। खाने के बाद मुझे पानी में डुबकी लगाना पसंद है। बिना किसी चेतावनी के ऊंट पानी में डूब जाता है, जिससे सियार संघर्ष करता रहता है। सियार नदी में गिर जाता है। डूबने से पहले वह वर्तमान के खिलाफ संघर्ष करता है। नदी का निरंतर प्रवाह सियार को आगे बहा ले जाता है। उसकी चीखें शाम की हवा में समा जाती हैं। थका हुआ सियार नदी के किनारे पर गिर जाता है। उसका भीगा हुआ फर उसके शरीर से चिपका हुआ है। वह निर्दयी नदी के बहाव पर डर भरी निगाह डालता है। एक तीखी एहसास होता है, जो सियार के चेहरे पर अंकित हो जाता है। वह समझता है कि ऊंट ने अपना बदला ले लिया है। सियार आखिरकार अपनी स्वार्थपरता को समझता है।